हेलो प्यारे बच्चों। आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ हैं और ये है आपकी इंग्लिश क्लास 6 का पोयम व्हाट अ बर्ड थॉट। आपकी इंग्लिश की जो बुक है पूर्वी, उसकी जो एक फर्स्ट में आपकी टर्म 1 में पोयम है व्हाट अ बर्ड थॉट। तो अभी कुछ बच्चों को इसमें डाउट्स थे, आप अच्छे से इसे समझ लीजिए बेटा। क्वेश्चन आंसर्स भी इसके साथ ही हैं जो मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। इसे अच्छे से समझिए और अच्छे से लर्न भी कर लीजिए। What a bird thought. Let us do these activities before we read. तो एक बर्ड ने क्या सोचा, ये आपसे पूछा जा रहा है। इसमें एक बर्ड की क्या सोच है इसके बारे में कहा जा रहा है। तो देखिए, लुक एट द पिक्चर। ये जो पेड़ पे आप देखिए पिक्चर में क्या है, ये घोंसला, और ये क्या है, मदर बर्ड, जो ये बेबीज़ को खाना खिलाने के लिए आ रही है मुंह में कुछ लेके। अब इसके बारे में हाउ डिड इट हेल्प यू, हाउ डिड इट मेक यू फील, कैसा फील हो रहा है आपको, इसने आपकी क्या हेल्प की। वेयर आर द प्लेसेस यू सी बर्ड्स, व्हाट डू यू सी द बर्ड्स डूइंग। तो बर्ड्स आप कहाँ कहाँ देखते हो, वो बर्ड्स क्या कर रही होती हैं। डू यू वॉन्ट टू फ्लाई लाइक अ बर्ड, वाई। अगर आप बर्ड की तरह फ्लाई करना चाहते हो तो क्यों करना चाहते हो। वो फ्रीडम चाहिए आपको, आप स्काई को देखना चाहते हो, ऊपर ऊपर से नीचे देखना चाहते हो, अपने कंट्रोल में रखना चाहते हो। वॉट डज़ अ बेबी बर्ड थिंक अबाउट इट्स वर्ल्ड। वो अपने वर्ल्ड के बारे में, वो अपने संसार के बारे में, एक बेबी बर्ड जब आता है तो क्या सोचता है, इस पोइट्री में हम ये समझेंगे। रीड द सेंटेंसेज एंड रिप्लेस द अंडरलाइन वर्ड्स विद देयर करेक्ट मीनिंग्स। तो अब आपको यहाँ पे जो दिया गया है, कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं और उसके सामने ही आपको उसके मीनिंग दिए गए हैं बेटा। तो देखिए, द कलर ऑफ द फेदर वॉज नॉट डार्क बट पेल। जो फेदर्स का, जो पंखों का रंग था वो डार्क नहीं था, बट क्या था, लाइट था, पेल था। तो यहाँ पे आपके लिए जो वर्ड है वो सामने, ये लाइट, LIGHT, पेल के लिए यूज़ होता है। जो इसका मीनिंग सेम है। अब देखिए, द बटरफ्लाई मूव्ड लाइटली एंड क्विकली ऑन टू द फ्लावर। अब एक फ्लावर के ऊपर बटरफ्लाई कैसे मूव करती है, बहुत लाइटली, बहुत हल्के हल्के, लेकिन फ्लटर करती है। तो यहाँ फ्लटर्ड, क्विकली करती है, फटाफट अपने फ्लावर के ऊपर आती है। फ्लावर्स के ऊपर आप देखते हो कहीं रुकती नहीं है, सिर्फ जहाँ नेक्टर लेना वहाँ, नहीं तो वो उसके ऊपर फ्लाई करती हुई बहुत तेज़ी से आगे चली जाती है बटरफ्लाई। कई बार बच्चे कैच करने की भी कोशिश करते हैं उसको। फाइनली आई फिनिश माई बर्ड पेंटिंग आफ्टर ट्राइंग मैनी टाइम्स। तो फाइनली, आखिरकार, लास्ट में, एट लास्ट। तो यहाँ क्या आएगा, फाइनली मैंने अपनी पेंटिंग, जो बर्ड की पेंटिंग है वो कंप्लीट कर ली है। तो फाइनली को आप रिप्लेस किससे कर सकते हो, एट लास्ट। ये सेम मीनिंग के वर्ड्स हैं, सिनोनिम्स हैं। द प्रिटी फ्लावर्स वर द प्राइज फॉर द गार्डनर्स हार्ड वर्क। जो सुंदर सुंदर फूल निकले हैं, ये किसकी मेहनत है, ये माली की मेहनत है। तो हार्डवर्क के लिए दूसरा वर्ड क्या यूज़ हो सकता है, लेबर। नेक्स्ट आप देखिए बेटा, अब हम इस पोइट्री को पढ़ते हैं। देखिए कितनी सुंदर आपको पिक्चर बना के दी गई है। ये बर्ड कैसे, देखिए बर्ड पढ़ रही है। यहाँ पे आपको उससे जोड़ने के लिए, नेचर से जोड़ने के लिए, देखिए बर्ड के आगे बुक रखी है, कितना अच्छा प्रेजेंटेशन है। और ये देखिए, ये बर्ड के बारे में बताया गया कि देखिए पहले उसका घर क्या है, शेल। तो यही हम बर्ड इसमें पढ़ेंगे और धीरे धीरे क्या प्रोग्रेस है, और जब वो उड़ना सीख जाती है तो कैसा। तो आइए देखते हैं ये पोएम। आई लिव्ड फर्स्ट इन अ लिटिल हाउस। सबसे पहले मैं एक छोटे घर में रहती थी, एंड लिव देयर वेरी वेल। और उस छोटे घर में बड़े अच्छे से रह रही थी। आई थॉट द वर्ल्ड वॉज स्मॉल एंड राउंड एंड मेड ऑफ पेल ब्लू शेल। वो कहाँ थी, ये पेल ब्लू, ये लाइट ब्लू कलर का जो शेल है इसके अंदर थी। जब वो छोटा सा, अपने पहले घर को क्या मान रही है बर्ड की, कैसा है, राउंड है, स्मॉल है और राउंड है, क्योंकि वो पहले किस में है, इस पेल, ये पेल है, पेल मतलब लाइट, लाइट ब्लू कलर का जो शेल है, या जो एग्स हैं, एग्स के अंदर है वो बर्ड, जो बेबी बर्ड है। तो उनका पहला होम क्या है, राउंड एंड स्मॉल। आई लिव्ड नेक्स्ट इन अ लिटिल नेस्ट। और उसके बाद जब वो नेस्ट से बाहर, जब वो नेस्ट में आ गए, जब वो एग से बाहर आए, तो नेक्स्ट उनका जो पहला जो घर था ये था। अब नेक्स्ट हमारा कौन सा हो गया, नेस्ट, नॉर नीडेड एनी अदर, कुछ और नहीं चाहिए उसको। आई थॉट द वर्ड वॉज मेड ऑफ स्ट्रॉ। क्या सोचा कि ये सारा जो संसार है वो किससे बना हुआ है, उन्हीं तिनकों से बना है जिससे उसका घोंसला बना। ये पूरा संसार स्ट्रॉ का बना हुआ है। एंड नेस्टल्ड बाय माई मदर। और केयर किसने की, उनकी केयर किसने की,
Yes, nestled by the mother. One day I fluttered from my nest. और एक दिन ऐसा आया, ये देखिए, एक दिन ऐसा आया, ये उड़ना सीखी जब, स्लोली एंड क्विक, लाइटली वो धीरे धीरे उड़ना सीख रहे हैं। और जब उड़ना सीखा तो क्या हुआ? आई फ्लटर्ड फ्रॉम माई नेस्ट, अपने नेस्ट से कुछ ऊपर उड़ी। टू सी वॉट आई कुड फाइंड, ये देखने के लिए कि मुझे आगे क्या दिखता है, क्या मिलता है। जब वो एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच तक ही उड़ना सीखते हैं सिर्फ। आई सेड द वर्ल्ड मेड इज़ मेड ऑफ लीव्स, क्या दिखता है फिर? चारों तरफ पत्तियां ही पत्तियां दिखती हैं और लगता है कि संसार किसका बना हुआ है? ये संसार पत्तियों से बना हुआ है, केवल पत्तियां ही हैं इस संसार में। पहले क्या था? एक शेल था, राउंड था, स्मॉल था। उसके बाद क्या हुआ कि वो स्ट्रॉ से बना हुआ है। नेक्स्ट क्या आया कि ये पत्तियों से बना हुआ है, क्योंकि वो संसार उनको सिर्फ इतना ही दिख रहा था। नेक्स्ट आप उसके बाद देखेंगे तो वन डे आई फ्लटर फ्रॉम माई नेस्ट, जब अपने नेस्ट से उड़ी, टू सी वॉट आई कुड फाइंड, मुझे क्या आगे दिखता है। आई सेड द वर्ल्ड इज़ मेड ऑफ लीव्स, जो अभी हमने पढ़ा। आई हैव बीन वेरी ब्लाइंड, उन पत्तियों के आगे, ब्लाइंड कौन होता है? जो देख नहीं सकता। उन पत्तियों के अलावा उस बर्ड को कुछ नहीं दिखाई दे रहा था। एट लेंथ आई फ्लू बियॉन्ड द ट्री, और उसके बाद क्या हुआ? मैं उस ट्री से आगे बढ़ी, उससे आगे उड़ना सीखी। क्वाइट फिट फॉर ग्रोन अप लेबर्स, और किस काम के लिए तैयार हो गई? जो उड़ने के लिए मेहनत चाहिए, जो कॉन्फिडेंस चाहिए, वो ग्रोन अप, एक एडल्ट बनने के बाद जो हार्डवर्क चाहिए वो फ्लाई करने के लिए, वो सब करने लायक बन गई। आई डोंट नो हाउ द वर्ल्ड इज़ मेड, मुझे नहीं पता कि वर्ल्ड कैसा बना हुआ है, क्या है असली संसार। जब आसमान में जाके उन्होंने देखा, एंड नीदर डू माई नेबर्स, और ना ही मेरे जो पड़ोस में हैं, जो मेरे साथ में है, कोई जानता है कि एक्चुअल जो संसार है वो किससे मिलकर बना है या कैसा है। अब वो उसको एक्सप्लोर करने के लिए उड़े। अब देखिए इसके बाद ही क्वेश्चन आंसर्स है। रीड द पोएम अगेन, आइडेंटिफाई द मेन आइडिया ऑफ ईच स्टैंजा, देयर आर 2 एक्स्ट्रा गिवन। तो यहाँ पे बेटा आपसे कुछ क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं, इनके आंसर्स, मैं आपको क्वेश्चंस एक्सप्लेन कर रही हूँ और आंसर्स भी नीचे हैं। द बर्ड स्टेप्स आउट इन द वर्ल्ड, जब बर्ड कहाँ निकल रहा है? आसमान में जब उड़ा, वर्ल्ड में एंट्री की है, तो कैसा लगा उसको, ये हमें बताना है। द बर्ड लिव्ड हैप्पीली इन अ स्मॉल वर्ल्ड, जब एक छोटे संसार में अपने राउंड उस एग में रह रहे हैं या नेस्ट में रह रहे हैं, तो कैसा लग रहा था? द बर्ड बिकम्स ब्लाइंड ड्यू टू लीव्स। तो यहाँ ये जो आपके सारे क्वेश्चन हैं, इनके लिए आपको यहाँ पे PDF ऐड कर दी गई है और लिंक आपको शेयर कर दिया गया है। तो आप ये सारे क्वेश्चंस यहाँ से, जैसे आपके चैप्टर की PDF ख़त्म होती है, उसके बाद ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको इसी PDF में दे दिए गए हैं, ताकि आप यहाँ से आंसर्स कर सकें। जैसे फर्स्ट आपका चैप्टर स्टार्ट करने में था कि थिंक ऑफ टाइम व्हेन यू वर्कड हार्ड, व्हाट डिड यू डू देन। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है हाउ डिड इट हेल्प यू। तो आई वर्कड हार्ड इन माई स्टडीज़, जब आपने इस बर्ड को हार्डवर्क करते हुए देखा है, एक छोटे नन्ही चिड़िया से कैसे उसने प्रोग्रेस करके और फ्रीडम और अपनी उतनी लेबर, उतने हार्डवर्क करने के लिए वो तैयार हो गई और आसमान में उड़ती है, तो उसने आपको क्या सिखाया? आई वर्कड हार्ड इन माई स्टडीज़। देन आप आंसर कर सकते हैं हाउ डिड इट मेक यू फील, आपको कैसा अच्छा लगा, क्या मिलेगा अगर आपने वो किया? तो आपको गुड रिजल्ट्स मिलेंगे। ऑल्सो डिस्कस इन ग्रुप, तो आप क्या डिलाइटेड फील करेंगे, ये सारी बातें आप डिस्कस कर सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन है कि आपको बर्ड्स कहाँ कहाँ मिलते हैं, तो आप बर्ड्स को कहाँ कहाँ देखते हैं? आई सी बर्ड्स इन गार्डन्स, पार्क्स, ट्रीज, बिल्डिंग्स, हमें बर्ड्स दिखती हैं। दे आर सीन मूविंग, फ्लाइंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, दे पिक अप फूड ग्रेन्स, वॉर्म्स फ्रॉम देम फॉर देमसेल्व्स फॉर फूड। डू यू वॉन्ट टू फ्लाई लाइक अ बर्ड, जो आपसे पूछा गया था क्वेश्चन। और वाई? आई वॉन्ट टू फ्लाई लाइक अ बर्ड टू एक्सप्लोर द वर्ल्ड फ्रीली, हम क्यों उड़ना चाहेंगे बर्ड की तरह, जो अभी हमने डिस्कस किया था। टू एक्सप्लोर, तो देखने के लिए, संसार को देखने के लिए बड़े आसानी से, आज़ादी के साथ। वॉट डज अ बेबी बर्ड थिंक अबाउट इट्स वर्ल्ड, तो वो बेबी बर्ड अपने संसार के बारे में क्या सोचता है? तो सबसे पहले
एट फर्स्ट शी थॉट हर वर्ल्ड वॉज द ब्लू शेल. सबसे पहले सोचता है कि वो जो मेरा संसार है वो क्या है, सिर्फ वो नीला वो शेल है, वो चारों तरफ जो उन्हें हल्क पेल ब्लू कलर का शेल दिखाई दे रहा है, स्मॉल एंड राउंड है उनका जो संसार है. देन शी फाउंड इट टू बी हर नेस्ट. नेक्स्ट क्या हो गया कि वो नेस्ट को मानता है अपना घर. देन जो संसार है वो क्या है, सिर्फ वो एक घोंसला है. देन लेफ्ट एंड द वाइड बिग वर्ल्ड शी फ्लू इन. और तब जब वो बाहर उड़ते हैं तो उन्हें पता चलता है, वो बर्ड को पता चलता है कि किस तरह से वो जो ये संसार है वो कितना बड़ा है और कैसा है, कितना सुंदर है. तो अब देखिए ये अभी आपको जो मैंने क्रॉस आपको मैच करवाया था ये सेम वही है कि आप किसकी जगह कौन सा वर्ड यूज़ कर सकते हो. तो पेल मीन्स लाइट, मूव लाइटली मीन्स फ्लटर्ड, मूव लाइटली एंड क्विकली फ्लटर्ड, फाइनली एट लास्ट, और हार्ड वर्क मीन्स लेबर. तो ये अभी हमने वहाँ पे मैच द फॉलोइंग किया था. नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन था, री रीड द पोएम, आइडेंटिफाई द मेन आइडिया ऑफ ईच स्टैंजा. तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट ए का जो आंसर है कि बर्ड स्टेप्स आउट इन द वर्ल्ड. तो जब द बर्ड बिकम्स एनर्जेटिक, जब वर्ल्ड के लिए निकल रहा है, बाहर निकल रहा है, घोंसले से उड़ना सीख गया है, एडल्ट बन गया है, तो एनर्जेटिक फील करता है. एंड शी ग्रोज एंड फ्लाइज टू डिस्कवर थिंग्स फॉर हर सेल्फ. अपने लिए चीज़ें ढूंढना, डिस्कवर करना, बाहर क्या है उसको खोजने के लिए निकलता है और बहुत तरोताज़ा फील कर रहा है. द बर्ड लिव्ड हैप्पीली इन अ स्मॉल वर्ल्ड. तो यहाँ क्या है, द बर्ड लिव्स हैप्पीली एंड सिक्योर्स इन हर नेस्ट. कहाँ पे वो हैप्पी है और सिक्योर है, बहुत अपने आप को सुरक्षित फील करता है, वो करता है अपने घोंसले में. उसके बाद आपका है द बर्ड फ्लाइज अवे एज एन एडल्ट, या ये था द बर्ड बिकम्स ब्लाइंड ड्यू टू लीव्स. तो यहाँ पे द बर्ड फ्लाइज आउट ऑफ द नेस्ट एंड सिट्स ऑन अनदर ब्रांच एंड कैन सी ओनली लीव्स. जब वो दूसरी टहनी पे भी जाके बैठेगा तो क्या दिख रहा है, सिर्फ वहाँ पे पत्तियाँ ही पत्तियाँ दिखाई दे रही हैं. फील्स ब्लाइंडेड बाय लीव्स अराउंड हर. तो यहाँ क्या लगता है कि जो उन लीव्स के अलावा संसार में कुछ नहीं है. और जब आपका ये आया डी पार्ट, द बर्ड फ्लाइज अवे एज एन एडल्ट. तो एज एन एडल्ट शी फ्लाइज इन टू द वाइल्ड वर्ल्ड. द बर्ड इज अनहैप्पी विद द स्ट्रॉ नेस्ट. तो यहाँ पे क्या है, अगर जब तक उसको पता नहीं था तब तक तो बेटा उसके लिए वही संसार था, लेकिन द बर्ड इज़ अनहैप्पी क्योंकि जब उसको पता चल गया संसार का तो वो एक छोटा सा जगह है. आपको भी लगता है ना हम प्लेन में बैठे हैं देखें, तो इसी तरह से वो बर्ड भी हर चीज़ को एक्सपीरियंस करना चाहता है आउट ऑफ द नेस्ट. द बर्ड लिव्ड इन अ कोजी नेस्ट विद इट्स मदर. तो द बर्ड इज़ कंफर्टेबल विद हर मदर. जब वो कोजी नेस्ट में रहेगा तो क्या रहेगा, आप अपनी मम्मी पापा के पास कंफर्टेबल होते हो ना, ऐसे वो बर्ड भी कंफर्टेबल है. अब देखिए ये एग, तो क्या है इसके लिए आप लिखेंगे राउंड नेस्ट इन शेल. नेक्स्ट आपकी जो पिक्चर है वो है, यहाँ पे मम्मी उनकी केयर कर रही है, तो नेस्टल्ड बाय मदर. नेक्स्ट ब्लाइंड बाय लीव्स. ये आपको क्या दिखा रहा है, स्टेप बाय स्टेप्स ग्रोथ दिखा रहा है. जब बर्ड इसके अंदर था बेबी बर्ड, देन बेबी बर्ड वॉज केयर्ड बाय टेकन केयर्ड बाय, yes, the baby bird had the care from mother bird. और उसके बाद फिर देखिए ये एक डाल से दूसरे डाल, अपने ही पेड़ पर एक डाल से दूसरे डाल पर जब जा पाया तो क्या था, लीव्स ही थी बस, लीव्स के अलावा कुछ नहीं दिख रहा था, तो ब्लाइंड बाय लीव्स. एंड देन while flying in the sky steps out in the world. ये डी के लिए आंसर आ जाएगा. आई होप एवरीथिंग इज़ फाइन. अब देखिए यहाँ पे आपसे कुछ वर्ड्स को पूरा कराया गया है जो अभी आपको पोएम में दिए गए हैं. व्हाट वाज द शेप ऑफ द बर्ड्स फर्स्ट हाउस. तो पहला जो घर था उनका क्या था, उसकी शेप क्या थी. तो यहाँ पे आपको ओ से उन्होंने आपको और ये डैश डालने से ये आइडिया दिया कि कितने लेटर्स का वर्ड है. तो देखिए पहले में आ गया ROUND, राउंड, जो उसका एग है, स्मॉल एंड राउंड. देन व्हाट वाज द बर्ड सेकंड नेस्ट. तो सेकंड नेस्ट क्या था,
स्ट्रॉ से बना हुआ, तो ये STRAW। आपको नंबर ऑफ लेटर्स से आइडिया दिया गया है और बीच में आर आपको दे दिया गया ताकि आप उसको गेस कर सकें। What did the bird see when it came out of its nest? तो वो क्या देख पाए जब नेस्ट से पहली बार बाहर निकले? Leaves, LEAVES। What did the bird do at the end? एंड में क्या किया? Flew, उड़ गया ना वो, तो FLEW। लास्ट में W से आपको ये हिंट दिया गया है। और नंबर ऑफ जो फिल इन द ब्लैंक्स है उससे ये आपको दिया जाता है कि कितने लेटर्स का वर्ड है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, द बर्ड चेंज इट्स हाउस 2 टाइम्स। तो बिल्कुल सही है, 2 बार घर बदला। एक बार शेल से कहाँ पे आए? स्ट्रॉ वाले घर में। अब स्ट्रॉ वाले घर से उसके बाद क्या था? सीधा फ्लाई किया है, तो 2 बार घर बदला, तो ये आ गया ट्रू। द नेबर्स टेल द बर्ड अबाउट द वर्ल्ड। नो, नेबर्स ने कुछ नहीं बताया था, नेबर्स को भी नहीं पता, नीदर द नेबर्स न्यू। तो किसी को भी नहीं पता था, जब तक वो फ्लाई नहीं करेंगे तो किसी ने नहीं बताया। नेक्स्ट आपका है बेटा, इसी में से कुछ लाइंस ली गई हैं आपकी पोएट्री से और उस पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपसे। तो आप देखिए RTCs बोलते हैं इनको। आई थॉट द वर्ड वॉज मेड ऑफ स्ट्रॉ एंड नेस्टेड बाय माई मदर। तो ये 2 लाइंस आपकी पोएट्री से ही ली गई हैं। तो क्वेश्चन पूछा गया है, हु लिव्ड इन द नेस्ट अलॉन्ग विद द बेबी बर्ड। कौन रहता था बेबी बर्ड के साथ उस नेस्ट में? तो उसकी मदर रहती थी, मदर बर्ड। क्या आंसर आएगा? मदर बर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्लीट द फॉलोइंग बाय चूजिंग द करेक्ट ऑप्शन। द बर्ड थॉट द वर्ल्ड वॉज मेड ऑफ स्ट्रॉ बिकॉज। जो बर्ड है उसे लगता था कि उसका संसार जो है वो उसी उन्हीं तिनकों से मिलके जो घोंसला बना बस वही है। क्यों? क्योंकि इट्स नेस्ट वॉज मेड ऑफ स्ट्रॉ। यहाँ पे देखिए बी आपका आंसर है कि वो किसी हट में नहीं रहती थी, ना ही ऑल राउंड अराउंड। क्या था एक्चुअली? ना उसकी मम्मी कोई उसको तिनके खिला रही थी, उनका जो घोंसला था वो उन तिनकों से बना था। नेक्स्ट देखिए, विच वर्ड टेल्स अस दैट द बेबी बर्ड वॉज वार्म एंड कंफर्टेबल। इसमें कौन सा ऐसा वर्ड है जो हमें बताता है कि वो बहुत कंफर्टेबल है, अपनी कंफर्ट जोन में है? तो नेस्टल्ड बाय मदर। नेस्टल्ड बाय द मदर हमें फ्रेज बताता है कि उसकी कौन केयर हो रही थी, वो बहुत कंफर्टेबल है बर्ड, उसको कुछ नहीं पता और कुछ बाहर क्या क्या उसके लिए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है बी पार्ट, आई सेड द वर्ल्ड इज़ मेड ऑफ लीव्स। अब नेक्स्ट आ गया कि जब वो लीव्स को मानते हैं कि मेरा जो संसार है वो उन्हीं पत्तियों से मिलकर बना है। आई हैव बीन वेरी ब्लाइंड, और कुछ नहीं उन्हें वहाँ दिख रहा। तो क्वेश्चन क्या है उसके बाद, उस पर बेस्ड, वाई डिड द बर्ड थिंक द वर्ल्ड वॉज मेड ऑफ लीव्स। तो बर्ड ऐसा क्यों सोच रहा है कि जो संसार है वो सिर्फ इन पत्तियों में, यही पत्तियाँ ही हैं, उन्हीं पत्तियों से बना है। द बर्ड थॉट, देखिए बेटा जब डिड आता है ना तो ये थिंक V1 था, V1 का क्या हो गया V2। द बर्ड थॉट यहीं से लिया आपने, द बर्ड थॉट दैट द वर्ल्ड वॉज मेड ऑफ लीव्स। ये आपका क्वेश्चन से आ गया। अब देखिए ये कंप्लीट आपके क्वेश्चन से है, यहाँ से द से शुरू करके और फर्स्ट लेटर हमेशा क्या होगा? कैपिटल। द बर्ड थिंक का क्या हो जाएगा? थॉट दैट द वर्ल्ड वॉज मेड ऑफ लीव्स बिकॉज शी सॉ लीव्स ऑल अराउंड हर, क्योंकि चारों तरफ क्या दिख रहा था? सिर्फ वो पत्ते ही दिख रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट डज द सेट ऑफ वर्ड आई सेड मीन। आई सेड मतलब क्या मतलब है इसका? फ्लू, उड़ना, शाउटेड, स्पोक, क्राइड। तो यहाँ क्या आएगा? स्पोक, कहा उन्होंने। अब देखिए नेक्स्ट है, फिल इन द ब्लैंक्स टू कंप्लीट द सेंटेंस। द बर्ड फेल्ट दैट इट हैड बीन वेरी ब्लाइंड बिकॉज इट कुड नॉट। तो बर्ड ने क्या सोचा कि सब अंधेरा है, कुछ नहीं दिखाई दे रहा। इट कुड नॉट सी, क्योंकि वो देख ही नहीं पा रहा था बर्ड उसके अलावा। सी द लीव्स फ्रॉम इनसाइड। यहाँ पे क्या है? आई आ जाएगा, यहाँ SIDE, इनसाइड, अंदर, इनसाइड द नेस्ट। वो अपने घोंसले के अंदर से कुछ भी बाहर देख ही नहीं पा रहा। तो सब क्या दिख रही थी? सिर्फ चारों तरफ पत्तियाँ ही पत्तियाँ दिखाई दे रही हैं। तो लगा कि जो संसार है वो इन्हीं पत्तियों से ही बना है, सिर्फ यही सब कुछ है। नेक्स्ट देखिए, वाई डिड द बेबी बर्ड थिंक दैट इट्स वर्ल्ड वॉज स्मॉल राउंड एंड ब्लू। तो देखिए यहाँ से शुरू किया, द बेबी बर्ड वॉज इन द शेल। यहाँ सब्जेक्ट क्या है? बेबी बर्ड के बारे में बात हो रही है। द बेबी बर्ड वॉज इन द शेल, जो उनका एग है वो शेल में है, विच वॉज स्मॉल राउंड एंड ब्लू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेयर डिड द बर्ड गो व्हेन इट फ्लटर्ड फ्रॉम इट्स स्ट्रॉ नेस्ट।
तो वो बर्ड कहाँ जाता है जब फ्लटर करना शुरू करता है, जब धीरे धीरे उड़ना सीख रहा है, इट फ्लो इनटू द वर्ल्ड टू डिस्कवर थिंग्स अबाउट द वर्ल्ड हरसेल्फ, चीज़ों को बाहर ढूंढने के लिए निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट क्वालिटी डिड द बर्ड से इट हैड व्हेन इट फ्लू अवे। तो वो पूछ रहे हैं कौन सी क्वालिटी है जो बर्ड को मिली जब वो बाहर उड़ा वो जो भी बर्ड है वो जब उड़ना सीख गए, तो द बर्ड हैड ग्रोन अप एंड हैड ऑल द एनर्जी ऑफ एन अडल्ट व्हेन इट फ्लू अवे। जो एनर्जी है वो ग्रोन अप्स की, जो लेबर, जो कॉन्फिडेंस वो मिल गया है कि अब वो अपने पे विश्वास है कि वो आगे उड़ सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, हु डू यू थिंक वर द बर्ड्स नेबर्स, वाई डू यू थिंक सो। तो वो कौन थे उनके नेबर्स, कौन है पड़ोसी, ऑल द क्रिएचर्स अराउंड हर वर हर नेबर्स, जो भी बाकी सारे पक्षी हैं, जो भी क्रिएचर्स हैं उस पेड़ पे, वो सब क्या हैं, पड़ोसी हैं। द बर्ड हैड टू लिव देयर कंपनी फॉर एवर, सो दे वर हर नेबर्स, उन्हीं के साथ रहना है तो वो सब क्या है, उनके नेबर्स हैं। नेक्स्ट आपको कुछ राइमिंग वर्ड्स बेटा क्या होते हैं कि आपके जो लास्ट में जो आवाज़ आ रही है, देखिए फर्स्ट स्टेंजा में आपका वेल शेल, तो उसी के लिए आपको एक और राइमिंग वर्ड देना है, तो वेल शेल फेल। लास्ट वर्ड्स देखिए FEELL सब में है, सिर्फ आपका आगे के जो वर्ड्स चेंज हुए और लास्ट जो साउंड है उस साउंड को पहचानिए। इन सब का एंड साउंड जो है वो सेम है। ऐसे यहाँ पे देखिए अदर के आगे एम लगा दिया तो मदर के बाद अगर आप देखेंगे तो दर आवाज़ आ रही है फादर, लास्ट में आवाज़ सेम है ना, तो ये राइमिंग वर्ड्स है। फाइंड, ब्लाइंड, माइंड, लेबर, नेबर, टेलर, आर आवाज़ आ रही है लास्ट में OR। तो इसी तरह से बेटा आपको देखना है कि राइमिंग वर्ड्स आपसे पूछे जा सकते हैं पेपर में। नेक्स्ट देखिए, I fly high and I fly low, but one thing I surely know। अब यहाँ पे क्या है आपके लिए वर्ड्स देखिए, लो, नो, रेस्ट का क्या आया, बेस्ट। वेन एवर आई विश टू रेस्ट माई लिटिल नेस्ट इज़ द बेस्ट। तो यहाँ एक छोटी सी पोइट्री बनाई गई है जिसपे राइमिंग है लास्ट में। इसी तरह से आपके ये कुछ वर्ड्स हैं, पेल, ब्लू, राउंड, स्ट्रॉ, लिटिल, हैंगिंग, इनका यूज़ करते हुए आपको यहाँ पे सेंटेंसेस बनाने थे। ये कुछ आपके सेंटेंसेस हैं, सेंटेंसेस जो बने हुए हैं आपके लिए सारे आंसर्स हैं। अ बर्ड बिल्ट अ स्मॉल नेस्ट ऑन अ ट्री, द ट्री इज़ फुल ऑफ ग्रीन लीव्स। जो बर्ड है उसे छोटा सा अपना नेस्ट बनाया ट्री पे, ट्री जो है पूरा हरे पत्तों से पूरा फुल है, भरा हुआ है, हरा भरा है। इट इज़ हैंगिंग नेस्ट, इट इज़ अ हैंगिंग नेस्ट, तो यहाँ पे ये लटक रहा है जो नेस्ट है, तो ये देखिए ये लटका हुआ है घोंसला जो उसका है। तो इस तरह से आपके ये कुछ सेंटेंसेस हैं जो आपके बनाए गए हैं, आप इन्हें भी लर्न कर सकते हो। आप दूसरे सेंटेंसेस भी बना सकते हो। एक यहाँ पे देखिए बेटा, द बर्ड इज़ is sitting near the entrance with her pointed beak. The roof of the nest is made of wood. The roof जो है वो किससे बनी है, जो ब्राउन कलर की है और वुड से बनी है। इस तरह से आपके ये पैरट के बारे में कुछ लाइंस हैं, ये आपका फिर कंप्लीट करने के लिए है, जो कंप्लीट करके आप अपना पैराग्राफ कंप्लीट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे आ गया ब्राइट। नेक्स्ट आप देखेंगे तो आप देखिए यहाँ पे फ्लाई अराउंड, नेक्स्ट ब्लू, ट्रीज, स्टोरीज, इस तरह से आपको ये पूरी कंप्लीट करनी है। और ये आपके लिए कुछ सेंटेंसेस और हैं जो आपको कंप्लीट करने के लिए नीचे दिया गया है। तो बेटा इस तरह से आप ये कंप्लीट कर सकते हैं। ऊपर वाले जो हैं वो ज़्यादा आपके लिए चांसेस है, ये आपका एक्स्ट्रा है। जो अब क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं ये आप अगर करना चाहें तो आप अपने बुक में कर सकते हैं, नोटबुक में करने की ज़रूरत नहीं है। ये आपके समझने के लिए हैं। जैसे देखिए ये आपकी लैंग्वेज को और इम्प्रूव करने के लिए, अंडरस्टैंडिंग ऑफ लैंग्वेज। देखिए स्पीक विद योर क्लासमेट्स अबाउट, ये लर्न टू स्पीक एक्चुअली, तो बोलने के लिए ज़्यादा, लेट अस स्पीक। विच बर्ड यू वुड लाइक टू बी, तो कौन सा बर्ड आप बनना चाहोगे। विच बर्ड आर यू, उसने कहा आई एम पिकॉक। व्हाट डू यू लुक लाइक, तो पिकॉक के बारे में बोलेंगे आई एम अ कम्बिनेशन ऑफ ब्यूटी इन कलर्स। आई एम अ बिग और स्मॉल बर्ड, आई हैव अ स्लेंडर बॉडी, स्लिम बॉडी है, स्लेंडर बॉडी। वेयर डू यू लिव, कहाँ रहते हो, इन अ ब्यूटीफुल ग्रीन सराउंडिंग। तो बर्ड्स के बारे में, किसी भी एक बर्ड के बारे में अलग अलग बच्चों ने बोलना है। तो ये लर्न टू स्पीक की एक्टिविटी है जो आप
कर सकते हैं। अभी एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी नहीं है बेटा आपके, ये आपको फिर भी आंसर्स नीचे दे दिए गए हैं कि आप अगर अपने लैंग्वेज के इनरिचमेंट के लिए एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो ये सारे आपको आंसर्स यहाँ दिए गए हैं, आप इसको यहाँ से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। बाकी जितना मैंने ऊपर समझाया उतना ही आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है, आप उसे अच्छे से करिए। ये आपकी एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए है जो आपको सारा यहाँ पे ये इसलिए आपको पीडीएफ में दे दिया गया है ताकि वो आपको इजीली आप एक्सप्लोर कर सके। अगर आप चाहें तो आपको दूसरे रिसोर्सेज को ना ढूंढना पड़े। आई होप यू अंडरस्टूड और सब चीज़ें आपको क्लियर है। ऑल द बेस्ट, डू योर वर्क, कंप्लीट योर वर्क इन योर नोटबुक्स and keep learning and enjoying. Stay blessed and healthy. Thank you.